ये देखो सामने। तो दोस्तों जय श्री राम, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। मैं जा रहा हूँ हिमालयन नेशनल पार्क कुफरी, जो कि एक जू है। तो चलिए दोस्तों आपको दिखाते हैं जू। तो 3D शो चालू हो चुका है। अरे ऐसे मजा ही नहीं आ रहा है, ऐसे मजा आ रहा है। देखो चीर फटेस। ये भालू अभी इनका सोने का टाइम हो रहा है। मजे से सो रहे दोनों। आजा आजा। आजा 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 आजा। भाई साहब देखो बुला के आ गया ये। हेलो हेलो हेलो। सांबर
सांबर सांबर उसके सीन देखो, इसको कोई बीमारी लगी है, रात इतनी रौन रात को ही रहता है। सींग देखो उनके कैसे हुए, वो बिना सींग वाली फीमेल है शायद। हिमालय पे है, ये देखो सामने घास खाएगा और देखो ये बारह सिंगा इसकी सींग। तो दोस्तों हम आ चुके हैं जू से बाहर। तो आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें चैनल को। तो आप सभी का धन्यवाद और जय श्री राम।